हेलो बाबू, आपका फ़ोन आया है। बाबू, कोई आपसे बात करना चाहता है, प्लीज़ फ़ोन उठा लीजिए ना। हेलो बाबू, किसी खास दोस्त का आपका कॉल आ रहा है। बाबू, कोई आपसे बात करना चाहता है, प्लीज़ 1-2 मिनट समय निकाल कर बात कर लीजिए। हेलो बाबू, प्लीज़ पिकअप द कॉल। किसी को अर्जेंट बात करनी है आपसे बाबू, प्लीज़ फ़ोन उठा लो ना। प्लीज़ पिकअप द कॉल।